बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजल व करम से उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो चलिए आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। रात को मेरे बड़े भाई की कॉल आई थी, उन्होंने मुझे ना एक मोबाइल दिया हुआ था, तो वो कह रहे थे कि इसको जो है ना रिपेयर करके संडे वाले दिन जो है ना 2 बजे कहीं पहुँचाना है। तो अभी तो मैं गाँव आ गया था, लेकिन आज मैं जा रहा हूँ सिटी, वो मोबाइल बनाकर और उनको जो है ना पहुँचाना है, काम करके पहुँचा देना। आज हम जाएंगे जी सिटी जाके तो मोबाइल बनाएंगे, मोबाइल बनाकर रिपेयर करके तो उनको उनकी मंजिल तक पहुँचा देंगे, ठीक है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने मोबाइल का काम भी सीखा हुआ है, ठीक। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए चलते हैं। मैं सिटी आ गई हूँ, अब घर जाएंगे, घर जाकर मोबाइल लेके आएंगे। ये मोबाइल बनाना है अभी। मेरे दोस्त की शॉप है, उसकी शॉप पे जा रहे हैं, ठीक है। आपसे मुलाकात करवाता हूँ उसे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है, ठीक हो? वालेकुम अस्सलाम जी भाईजान। अच्छा यार, ये मेरे बड़े अजीज़ हैं, ठीक है। किसी किस्म का मोबाइल के रिलेटेड आपने इंफॉर्मेशन या कोई चीज़ लेनी हो तो इनसे रब्ता करना। मैं ये भाई ने लैब बनाई हुई है मोबाइल रिपेयर करने के लिए, ठीक है। ये मोबाइल ओपन कर रहे हैं। जी ये था हमारा मोबाइल बन गया अब, ठीक है, ठीक हो गया है। और ये जो रबर लगाए हुए हैं, ये इसकी जो है ना गम लगी हुई है अंदर, तो उसको खुशक करके तो फिर ये रबर उतारेंगे ताकि मज़बूती से जो है ना पैनल साथ अटैच हो जाए। देखें बिल्कुल ठीक हो गया। तो अभी मैं उनकी गली में ही खड़ा हूँ, भाई के दोस्त आने लगे हैं, उनको मोबाइल देने लगा हूँ। तो फाइनली अभी मैं घर आ गया हूँ, मोबाइल वगैरह दे आया हूँ और मोबाइल भी उनका बिल्कुल ठीक तरीके से चलने लग गया है। तो आज का व्लॉग यहीं पे होता है जी ख़त्म। वीडियो अगर अच्छी लगी हुई तो वीडियो को लाइक कर देना, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार। अल्लाह हाफिज़।